Student, let's start with today. Rain umbrella concept. Give a ring. Rain umbrella concept. Okay. So let's know about rain umbrella concept, right? Students, let me to say you something. Let's we are saying velocity of A with respect to B, correct? That means you know that is VA minus VB. Yes or no? VA minus VB, relative velocity concept. Okay? Yes, sir. And let's say rain is falling with a velocity VR and man moves with a velocity VM. Let's say if right, rain is falling with a velocity VR, right? And man moves with a velocity VM. Man moves with a velocity VM, right? And both are with respect to ground, that can be also relative to ground. Okay. Rain is falling with a velocity VR and man is moving with a velocity VM, correct? Agar rain ki baat kare, let the velocity, rain is falling vertically like this. Let this is the velocity of rain, correct? Hai na? Let ye jo person hai, there is velocity of man, right? Yes or no? So he will observe, the person will observe, he will observe, right? He will observe the rain falling with a velocity. He will observe the rain falling with a velocity. The rain falling with a velocity. That means velocity of rain with respect to man. Okay, that is equal to VR minus VM. Okay. That one. VRM is equal to VR minus VM. Correct. So student, this is the thing. एक एक करके हम सारे केस को अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है? कि रेन जब वर्टिकली फॉल कर रहा है और ये हॉरिजॉन्टली जा रहा है, अगर कोऑर्डिनेट सिस्टम से बात करूं तो हम इस तरह भी ले सकते हैं, द पर्सन इज मूविंग अलोंग एक्स एक्सिस एंड रेन इज फॉलिंग लाइक दिस, ठीक है? अगर इसको मैं इस पॉइंट से देखूं, जस्ट नोट इट, देयर हम स्पेशल केस को डील करेंगे. वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैन मींस वी आर माइनस वी एम, ठीक है? चलो एक स्पेशल केस पे डील करते हैं, बहुत सारे सब केसेस में उसको डिवाइड कर देते हैं. केस वन, लेट इफ रेन इज फॉलिंग वर्टिकल विद अ वेलोसिटी वीआर, दैट मींस रेन जो है ना वो इस तरह फॉल कर रहा है, करेक्ट, वर्टिकली वीआर वेलोसिटी में. दैट मींस हम लिख सकते हैं इफ रेन इज फॉलिंग, राइट, इफ रेन इज फॉलिंग विद अ वेलोसिटी वीआर, with the velocity VR and observer is moving, that means the man observer is moving horizontally with a velocity VM, correct? Then the velocity of rain relative to the observer, right? Then the velocity of rain, we want to find the velocity of rain relative to the observer. Relative to the observer, that we want to find. ठीक है, कितना होगा? चलो, rain vertically मतलब fall कर रहा है, और ये जो person है, वो horizontally जा रहा है VM पे, correct? स्टूडेंट्स, अगर दोनों को मैं वेक्टोरियली डायग्राम में रिप्रेजेंट करूं, ठीक है, तो चलो थोड़ा वेक्टोरियली डायग्राम को रिप्रेजेंट करते हैं. इस पॉइंट से मैंने लिया, दिस इज वेलोसिटी ऑफ रेन, करेक्ट, ये नीचे की तरफ एरो, दिस इज वेलोसिटी ऑफ रेन, राइट? और अगर इस पॉइंट से मैं लिखूं वेक्टर को, दिस इज वेलोसिटी ऑफ मैन, करेक्ट, इन दिस डिरेक्शन, ठीक है? And students, I want to find velocity of rain with respect to man, that is VR minus VM, है ना?
Student, if this is Vm, remember, then minus Vm will be in opposite direction, right? If this is Vm, right side is plus Vm, then minus Vm is negative of that vector will be in this direction. So that means minus Vm will be in this direction. Is that correct? Clear to all? And I want to find Vr minus Vm. I want to find Vr minus Vm. That means Vrm. Student, this is Vr. This is Vm, right? So the resultant velocity will be in which direction? This will be the closing vector will be the resultant velocity, yes or no? This is the closing vector and this will be the resultant velocity, that is Vrm. And this angle is let beta. Understood, na? Actually, this Vm velocity of man, this is velocity of rem, right? Okay. But we want to find velocity of rem with respect to man. So that means Vr minus Vm, vectorially you can see, this is Vr, this is Vm. Ye Vr jis direction pe tha, Vr usi direction pe hai. But negative of Vm is in this direction. So resultant will be this one, na, Vrm. Understood or not this one, Sami? Yes, sir. That means if we'll say the magnitude of the velocity of rain relative to the man, that means agar hum magnitude nikalenge, right? The magnitude, to hum nikalte hain ek ek karke magnitude or direction. So magnitude of velocity, magnitude of velocity of rain relative to man, right? Relative to man is how much Vrm ka magnitude kya hoga? Dono perpendicular hai na? So net Vr ka square parallelogram law of vector addition. Vr ka square plus Vm ka square root over, correct? Is that clear to all? Yes or no? Hai na? Okay, nice students. Yes sir. Aur wo exam mein kya kar sakta hai? वो एंगल मेड विद वर्टिकल पूछ सकता है, एंगल मेड विद हॉरिजॉन्टल भी पूछ सकता है. तो एंगल मेड विद वर्टिकल इज बीटा, राइट? एंड एंगल मेड विद हॉरिजॉन्टल अल्फा ले सकते हैं. वो कुछ भी पूछ सकता है, नेट डायरेक्शन. इफ अल्फा इज द एंगल मेड बाय द अम्ब्रेला विद द हॉरिजॉन्टल, समझ पा रहा है ना? तो अगर इफ द पर्सन इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन, रेन इज फॉलिंग इन दिस डायरेक्शन, तो इसको क्या लगेगा? रेन कौन सी डायरेक्शन में फॉल कर रहा है? इसी डायरेक्शन पे. तो मतलब उसको अम्ब्रेला कैसे दिखाना होगा? इसी डायरेक्शन पे अम्ब्रेला दिखाना होगा ना? गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? यस सर. पर्सन जा रहा है, उसको इसी एंगल पे दिखाना पड़ेगा, मतलब इसके साथ पैरेलल. सो इफ आई विल बी राइटिंग, इफ अल्फा इज द एंगल, राइट? इफ अल्फा इज द एंगल, इफ अल्फा इज द एंगल मेड बाय द अम्ब्रेला, इफ अल्फा इज द एंगल मेड बाय द अम्ब्रेला with horizontal, then students, tan alpha will be how much? Tan theta is equal to p by b. This is alpha, this is vr, and this is b, vr by vm, right? So tan alpha will be equal to nothing but vr by vm. Is that clear or not? Yes or no, students? Understood? Agar usne pucha ki बीटा इज द एंगल मेड बाय द अम्ब्रेला विद द वर्टिकल, अगर वर्टिकल के साथ हम अम्ब्रेला कितना एंगल करेंगे, कभी कभी वो बीटा भी पूछ सकता है, मतलब ये वाला एंगल. तो टैन बीटा लेंगे तो वीएम बाय वीआर हो जाएगा, यस और नो? सो वी कैन राइट, देन आप लिख सकते हो, इफ बीटा इज द एंगल मेड बाय, इफ बीटा इज द एंगल मेड बाय द अम्ब्रेला, बीटा इज द एंगल मेड बाय द अम्ब्रेला विद वर्टिकल, then tan beta is equal to vm by vr, correct? Just note it. Agar wo alpha ki terms pe diya hua ya beta ki terms pe, to hum nikal sakte hain. Just note it. Students, chalo isi concept ko dimag pe rakhte hue hum case 2 pe chalte hain, theek hai? Case 2 kya hai dekh sakte ho. Man is moving with a velocity लेट, वो भी हॉरिजॉन्टली जा रहा है, मतलब टुवर्ड्स ईस्ट लिख सकता है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस लिख सकता है कि नहीं. अभी रेन जो है ना वो वर्टिकली नहीं फॉल कर रहा है, रेन इज फॉलिंग, मतलब कुछ एंगल बना के हॉरिजॉन्टल के साथ दे सकता है या वर्टिकल के साथ दे सकता है, नॉट ए इशू. रेन ऐसे ही गिर रहा है, ठीक है? तो उसी केस पे हम कैसे डील करेंगे, चलो लिखो. राइट फॉर एन, द मैन इज मूविंग विद अ वेलोसिटी वीएम,
when the man is moving with a velocity Vm, ठीक है, relative to the ground. Students, Vm1 लिख देता हूँ क्योंकि पहले Vm लिखा ना, अभी भी वही केस है. Vm1 relative to the ground, ये तो Vm ले लो, कोई दिक्कत नहीं. When the man is moving with a velocity Vm relative to the ground, yes or no? वो क्वेश्चन में towards east लिख सकता है या फिर कुछ भी, अगर वेस्ट लिखा तो उसी के हिसाब से आप चेंज कर दोगे, या फिर पॉजिटिव एक्स एक्सिस लिख सकता है, उसके हिसाब से हम वेक्टर डायग्राम लेंगे, ठीक है नहीं. एंड द रेन इज फॉलिंग, राइट, एंड द रेन इज फॉलिंग विथ ए वेलोसिटी वी आर, रेन इज फॉलिंग विथ ए वेलोसिटी वी आर रिलेटिव टू द ग्राउंड, इस बार वर्टिकली नहीं फॉल कर रहा है, रिलेटिव टू द ग्राउंड मेकिंग एन एंगल थीटा विद द वर्टिकल, मेकिंग एन एंगल थीटा विद द वर्टिकल. अगर हॉरिजॉन्टली दिया रहा होगा तो भी हम 90 माइनस थीटा करके भी वर्टिकल के साथ क्वेश्चन डील कर सकते हैं. पहले वेक्टोरियली ड्रॉ कर देना है, फिर आप अपने हिसाब से ले सकते हो. मेकिंग एंगल थीटा विथ वर्टिकल, ठीक है स्टूडेंट्स. तो अगर मैं उसको डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करूं स्टूडेंट्स, लेट फॉर से द पर्सन इज मूविंग हियर, लेट दिस इज द ग्राउंड, करेक्ट, ये जो इंसान है ना वो इस तरह मूव कर रहा है, करेक्ट, इज दिस डायरेक्शन, दैट इज वेलोसिटी ऑफ मैन हमने ले लिए. रेन जो है ना वर्टिकल के साथ कुछ एंगल कर रहा है, लेट द रेन इज फॉलिंग लाइक दिस. अब पहले जो रेन वर्टिकली गिर रहा था, अभी वेलोसिटी ऑफ, ठीक है, ट्रेन अभी ऐसे गिर रहा है, करेक्ट, वेलोसिटी ऑफ मैन दे दिया, वेलोसिटी ऑफ रेन दे दिया, ये सब नो. स्टूडेंट्स अगर वेलोसिटी ऑफ रेन को मैं रिप्रेजेंट करूं, है कि नहीं, तो वर्टिकल विथ वर्टिकल मतलब क्या है, देखो अगर मैं अभी एक्स और वाई एक्सिस आपको दिखा दूं, विथ वर्टिकल मतलब ऐसा है ना, इसके साथ वो एंगल बना रहा है ना ऐसे, करेक्ट और नॉट. विथ वर्टिकल मतलब हम ये वाला एंगल लेंगे ना. देखो अगर मैं रेन को अगर रिप्रेजेंट करूं विथ वर्टिकल मतलब दिस इज वेलोसिटी ऑफ रेन, राइट और नॉट, तो ये वाला एंगल ना विथ थीटा ना, ये सर नो. और ये अगर प्लस वाई है तो ये माइनस वाई है, और ये अगर प्लस एक्स है तो ये माइनस एक्स है ना, क्योंकि उसके हिसाब से हम यूनिट वेक्टर लेने वाले हैं. प्लस एक्स मतलब प्लस आई क्या, माइनस एक्स मतलब माइनस आई क्या, प्लस वाई मतलब जे क्या, माइनस वाई मतलब माइनस जे क्या, करेक्ट. तो ये विथ वर्टिकल कह सकता है, या फिर विथ नेगेटिव वाई एक्सिस अगर बोल दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है. तो हम अभी क्या निकालने वाले हैं, देन द वेलोसिटी ऑफ रेन, चलो हम निकालने वाले क्या है, राइट, देन द वेलोसिटी ऑफ रेन, राइट, देन द वेलोसिटी ऑफ रेन रिलेटिव टू मैन दैट इज हाउ मच, वी आर एम ना स्टूडेंट, करेक्ट, यस सर नो, यस सर नो, चलो ठीक है. तो वी आर एम मतलब स्टूडेंट्स देखो, ये जो रेन की वेलोसिटी है, थोड़ा मैं यहां पर दिखाना चाहूंगा, ये जो रेन की वेलोसिटी है वो इस तरह है, करेक्ट, वी आर है ना, दैट इज मेकिंग ए एंगल, लेट कोई भी एंगल बना रहा है वर्टिकल के साथ, कितना दिया हुआ है, थीटा दिया हुआ है एज पर द क्वेश्चन. सो दैट मीन्स वेलोसिटी ऑफ रेन का एक कॉम्पोनेंट एक्स की तरफ है, वेलोसिटी ऑफ रेन का एक कॉम्पोनेंट वाई की तरफ भी है ना, ये सब नो. तो अगर इस वेक्टर को रिप्रेजेंट करेंगे vr, तो हम कैसे लिख सकते हैं, अगर यूनिट वेक्टर में लिखूंगा तो vr x i क्या, क्योंकि वो प्लस x की तरफ है, और ये जो है वो माइनस y की तरफ है, तो माइनस vr y j क्या, इस तरह लिख सकते हैं कि नहीं, इज दैट क्लियर टू ऑल. वेलोसिटी ऑफ रेन जो है उसको vr x i क्या और vr y j क्या लिख सकते हैं, कि माइनस क्यों लिया, क्योंकि नेगेटिव के साथ है, इज दैट क्लियर टू ऑल. और वेलोसिटी ऑफ मैन जो कैसा है, वो हॉरिजॉन्टली अभी भी वो हॉरिजॉन्टली जा रहा है, करेक्ट. अगर वेलोसिटी ऑफ मैन की मैं बात करूं, इफ आई एम सेइंग वेलोसिटी ऑफ मैन, सो दैट इज इक्वल टू नथिंग बट वेलोसिटी ऑफ मैन Vm i क्या, यस और नो, दिस इज द वेलोसिटी ऑफ मैन, करेक्ट, एंड दिस इज द वेलोसिटी ऑफ रेन एज पर द क्वेश्चन, इज दैट क्लियर टू ऑल.
अभी देखो, अभी हम रिजल्टेंट निकालने वाले हैं, ठीक है। मैं पूरा अभी एक्स और वाई एक्सिस ड्रॉ कर देता हूँ पहले, फिर हम उसके हिसाब से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। स्टूडेंट्स देखो, अगर मैं इस पॉइंट की बात करूँ, ठीक है, मैंने इस पॉइंट को ले लिया ऐसे, लेट दिस इज वेलोसिटी ऑफ मैन, है ना, करेक्ट, ये सब नो, लेट दिस इज वेलोसिटी ऑफ रेन, इस तरफ है ना वेलोसिटी ऑफ रेन, करेक्ट और नॉट? ये डायग्राम सबको समझ पे आ रहा है, वेलोसिटी ऑफ मैन, वेलोसिटी ऑफ रेन, गेटिंग और नॉट? गेटिंग और नॉट स्टूडेंट्स? ठीक, अच्छा, इफ दिस इज वेलोसिटी ऑफ रेन, थोड़ा मैं वर्टिकली उसके कंपोनेंट निकाल देता हूं, है ना, लेट मी टू फाइंड द कंपोनेंट्स इन वर्टिकल डायरेक्शन, दिस इज व्हाट, दिस इज वी आर एक्स ना, एंड दिस इज वी आर वाई ना स्टूडेंट्स, ये जो था उसका कंपोनेंट, दिस वाज वी आर वाई, रेन की दो कंपोनेंट, ये सब ना, अच्छा स्टूडेंट्स, यहां पर दो चीज हो सकता है, देखो वेलोसिटी ऑफ मैन जो है ना वो रेन से बड़ा भी हो सकता है मैग्नीट्यूड के हिसाब से, छोटा भी हो सकता है और इक्वल भी हो सकता है, ये सब नो, जो भी है। जब मैं वेलोसिटी ऑफ रेन माइनस वेलोसिटी ऑफ मैन निकालूंगा, इफ आई विल बी सेइंग वी आर एम, देन हम इसे हम क्या करते हैं, वी आर माइनस वी एम ना, करेक्ट, यस और नो? तो जब मैं वी आर माइनस वी एम निकालूंगा, लेट लेट वी एम जो है ना वो थोड़ा ये है, दिस इज माइनस वी एम, करेक्ट और नॉट स्टूडेंट्स? गेटिंग ना? Vrm निकालना है, तो Vrm is Vr minus Vm ना, तो मैंने Vm का resultant vector लिया, मतलब यहाँ पर क्या-क्या cases हो सकता है, मैं तीन case आपको बताता हूँ, देखो, this was the velocity of man students, correct? Yes or no? This was velocity of rain, है ना students? Yes or no? अगर मुझे Vr minus Vm निकालना है, तो Vm का मैं negative ले लूँगा, है ना? तो ये जो negative है students देखो, ये मतलब ये वर्टिकल है, दिस इज वी आर वाई, तो इसका नेगेटिव जो है वो इस तरफ भी, मतलब इस पॉइंट से इस तरफ भी जा सकता है, इस पॉइंट के अंदर भी रह सकता है, इस पॉइंट तक ही जा सकता है, गेटिंग माई पॉइंट ना? तीन केस यहाँ पर अराइज करने वाला है कि नहीं, गेटिंग माई पॉइंट और नॉट? और एक बार समझाता हूँ देखो, नहीं तो फिर स्टूडेंट्स, ये मेरा वर्टिकल कॉम्पोनेंट है और ये मेरा हॉराइजेंटल कॉम्पोनेंट है, किसका? रेन का ना, दिस इज वी आर एक्स ना, एंड दिस इज वी आर वाई ना, ये सर नो, and this is vr students, getting or not ray, batao, and this is vm na, so vm ko jab main negative karke nikalunga to wo itna, ye vm jitna tha magnitude utna hi is taraf aayega na, yes sir no? agar main yahan par bada le leta to vm ko, to ye thoda is taraf aa jata na minus vm, yes sir, agar main, agar wo maximum isse chota reh sakta hai, nahi to yahan tak aa sakta hai, nahi to aur bada agar le leta main तो क्या होता, वो इस तरफ आ जाता ना, तीन केस अराइज कर सकता है कि नहीं, Vm वो इस पॉइंट के पीछे हो सकता है, इस पॉइंट तक हो सकता है, नहीं तो फिर इस पॉइंट के बाद हो सकता है, तीन केस यहीं पे अराइज करेगा ना, गेटिंग और नॉट? जब मैं Vm को माइनस Vm बनाऊंगा तो ये Vm छोटा सा है, तो ये इससे पहले हो जाएगा, तो इस केस में रिजल्टेंट क्या होगा? चलो मैं तीन केस को एक एक जगह पे बना देता हूँ, सो दैट आपको समझ पे आ जाएगा। देखो स्टूडेंट्स, फाइनली आप देखो और एक बार, पहले मैं बना देता हूं तीन केसेस, ताकि आपको एक पेज पे पूरा चीज समझ पे आ जाएगा, है ना? टीचर द कंपोनेंट्स, वी आर अपनी पोजीशन पे है, दिस इज वी आर, दिस इज वी आर, दिस इज आल्सो वी आर, करेक्ट, ये सब नो? वी आर की एक कंपोनेंट ये है ना, वी आर एक्स एंड दिस इज वी आर वाई, करेक्ट, this is also vr x, this is also vr y, this is also vr x, this is also vr y, ye rain ki baat ho gaya na, samajh pe aa raha hai tino case? abhi main lene wala hu kisko, man ko, man ka jo velocity hai na, agar itna sa raha, chota sa velocity of man, to jab main negative karke nikalunga to kahan tak aayega wo, itna tak aayega na minus vm, getting my point? yes or no? agar main velocity of man theek utna hi liya, अगर मैं उसको पीछे की तरफ निकालूंगा तो ये इतना ही आएगा माइनस वी एम, ये भी एक केस हो सकता है ना, गेटिंग और नॉट? बड़ा, अगर मैं इसको बड़ा कर दूं, ये वी एम है, इसको बड़ा करने से ये इससे इस तरफ भी जा सकता है कि नहीं, माइनस वी एम, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ऑल दोस थिंग्स ना, अगर
अगर ये मैंने vm रिप्लेस कर दिया तो रिजल्टेंट वेक्टर किस तरफ होगा, इसी डायरेक्शन पे होगा ना, दिस विल बी vrm ना, यस और नो, है कि नहीं? अगर इक्वल हो गया तो दिस ये जो वर्टिकल कंपोनेंट के अलोंग होगा ना vrm, राइट? यस और नो? यस सर। और यहां पर vrm इसी डायरेक्शन पे होगा ना, तीनों केस में vrm की मतलब ये जो है पोजीशन जो है वो अलग अलग हो जाएगा कि नहीं? इट डिपेंड्स ना vm की वेलोसिटी कितनी है, वो अगर एग्जैक्टली वर्टिकल कंपोनेंट से छोटा है, मतलब हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट से अगर छोटा है पहले वाला केसेस पे, तो यहाँ पर रहेगा रिजल्टा। अगर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के साथ vm मिल जा रहा है तो एग्जैक्टली इस पॉइंट पे रहेगा रिजल्टा, अगर उससे बड़ा हो जा रहा है तो क्रॉस क्रॉस कर जाएगा। सो दीज आर द थ्री इंपॉर्टेंट केसेस जो हम अभी एक एक करके डिराइव करने वाले हैं। इज दैट क्लियर और नॉट? फर्स्ट सेमी, देन आई विल गो टू द नेक्स्ट वन। फ्रेंड्स देखो, इसी बेसिस पे इसको मैं केस टू लिया, इसको मैं केस थ्री लिया और इसको मैं केस फोर लिया। अभी तीनों केस पे अलग अलग एंगल होगा, सारे रिजल्टेंट भी अलग होगा, मैग्नीट्यूड भी अलग होगा, करेक्ट? तो केस टू वाला, केस टू पे हम क्या बताना चाहते थे, केस टू में समझ पे आ गया? केस टू का भी सब केसेस हो सकते हैं, बट ये हमने पहले केस ले रखी है, दिस इज द फर्स्ट केस। तो अभी इसको एनालिसिस करें हम पूरा, करेक्ट? लेट्स एनालिसिस दिस वन फर्स्ट, है? यस सर नो? यस सर। चलो देखो, अभी मैं केस टू को अच्छी तरह से मैथमेटिकली एनालाइज करता हूँ, ठीक है? स्टूडेंट लेट दिस इज द वर्टिकल कंपोनेंट, मैं उसको डॉट पे लिख रहा हूँ। लेट दिस इज द हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, किसका? रेन का। किसका? रेन का। दिस इज वेलोसिटी ऑफ रेन, करेक्ट? लेट दिस इज वेलोसिटी ऑफ मैन, छोटा सा है वेलोसिटी ऑफ मैन। जब मैं वी आर एम निकालूंगा तो वी एम को नेगेटिव कर दूंगा मैं, है ना? यस नो? एंड ये मेरा क्या हो जाएगा? रिजल्टेंट हो जाएगा। This is the resultant. This is what? VRM. Yes or no? Yes or no, students? Yes, sir. ये जो पूरा एंगल था, ये जो पूरा एंगल दिया हुआ था with vertical rain जो fall कर रहा है, that पूरा एंगल theta है, correct? और अभी जो resultant, मतलब मुझे umbrella को जैसे दिखाना पड़ेगा, that is vertical, that is resultant direction जो है, उसी direction पे मुझे हमेशा umbrella दिखाना पड़ेगा, getting or not? Getting or not, students? और ये यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है, इस पॉइंट तक जो डिस्टेंस है, दैट इज नथिंग बट ये डिस्टेंस अगर मैं पैरेलल बना दूं, दैट इज वी आर एक्स। इज दैट क्लियर और नॉट? दिस इज वी आर एक्स, है ना? समझ पे आ रहा है कि नहीं? पूरा यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है, यहां से यहां तक की वही डिस्टेंस है, दैट इज द हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ द रेन। समझ पे आ रहा है कि नहीं? और यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो क्या है? दैट इज द वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ रेन, वी आर वाई। यस और नो? And this is Vm, this is Vm, this is minus Vm. तो अगर मैं ये gap की, अगर मैं ये gap की बात करूँ, तो ये gap कितना हो जाएगा? बताओ मुझे, Vrx minus Vm हो जाएगा ना, correct or not? Yes or no, students? बताओ। तो मतलब मुझे, अगर मैं इस triangle को थोड़ा ऐसे बना दूँ, final अगर मैं ऐसे बना दूँ, मतलब this is Vry, right? और ये मेरा हो गया resultant, जो कि Vrm है, जो कि beta angle बना रहा है। और ये जो मेरा magnitude है, इसका magnitude कितना है, students? Vrx minus Vm ना, Vrx minus Vm. Yes or no? ये triangle है ना मेरा final triangle, correct? This is my final triangle or not? Yes. तो अगर मैं आपको यहाँ पर बताया कि find tan beta, tan beta जो है ना वो कितना है, तो tan beta is equal to y by x, p by b ना, so ये वाला magnitude कितना है? That is sir Vrx horizontal component of rail minus Vm, क्योंकि छोटा है, divided by Vry. tan beta, समझ पे आया कि नहीं? That is very important, tan beta. Magnitude तो हम निकाल लेंगे ऐसे ही, जैसे निकालते थे vr square minus r. समझ पे आ गया students? Case 2 समझ पे आया कि नहीं? See. Actually, initially the rain was falling like this, this was velocity of rain, correct? This was velocity of man, hai na? And we were taking the resultant velocity, velocity of rain with respect to man, that is vr minus vm, yes or no? That means we have to take the negative vector of velocity of man minus vm, right? Yes or no? Yes. And sir, this is the net velocity, that is vrm, resultant velocity, yes or no? But yes, in the second case, what is happening, see, the rain is not falling vertically. चलो हम x axis और y axis ले लेते हैं,
this is x axis, this is minus x, this is y, this is minus y, correct? Now the rain is falling in this direction, right? This is velocity of rain, yes or no? And it is making an angle theta with the vertical, okay? And the component of rain along x axis is vrx, is that clear? The component of x along y axis, that is this one up to this, that is vry, getting or not? This is vrx and this is vry. यहाँ से यहाँ तक vrx है, तो ये total भी vrx है, correct? But अभी हम क्या करने वाले हैं? Man की velocity. Man की velocity जो है, मैं इतना ले रहा हूँ man की velocity. Let this is the velocity of man. ये जो green पे मैंने बनाया, this is velocity of man. But I want to find velocity of rain with respect to man. So that means it has to be vr minus vm. तो मुझे vm को negative के side पे लाना पड़ेगा. This is vm. Is that clear? तो अगर मुझे vr minus vm निकालना है, तो this is vr ना, this is vr, correct? And this is vm, yes or no? This is vr, this is vm. तो अगर मैं resultant निकालूं, तो resultant velocity किस तरफ होगा? The resultant velocity will be in which direction? Same? It will be in this direction. This is the resultant velocity, correct? जो मैंने अभी दिखाया, that is the resultant velocity, yes or no? Resultant velocity जो है, जो मैंने finally बनाया, वही resultant velocity है, correct? This one is the resultant velocity. That is vrm. Is that clear or not? और ये जो total यहाँ से यहाँ तक जो था, वो कितना था? That was vrx. Yes or no? But ये जो मैंने लिया, ये vrm है. Sorry, ये vm है. तो यहाँ से यहाँ तक कितना बन जाएगा? ये जो gap है, that will be how much? Vrx minus vm ना? And this is the angle I am taking as beta. This angle I am taking as beta. Correct? तो मुझे रेन को इस तरफ जो रिजल्टेंट वेलोसिटी जो है वीआरएम जो है वीआरएम की डायरेक्शन पे ही मुझे अम्ब्रेला को दिखाना पड़ेगा. दिस इज बीटा, करेक्ट? एंड दिस बीटा इज इक्वल टू हाउ मच? अगर मैं ये ट्रायंगल बनाऊं, तो अगर मैं इसको लेके बनाऊं, तो दैट इज, ये देखो ये मेरा था कितना, दिस वॉज वी आर वाई, करेक्ट? और ये मेरा हो गया कितना, दिस बिकेम वी आर एम, है ना? और ये मेरा कितना बन गया सर? दिस इज नथिंग बट वी आर एक्स माइनस वी एम. समझ पे आ रहा है कि नहीं? ये मेरा resultant velocity है, VRM. ये मेरा VRY है. And this is how much in this right angle triangle, ये क्या है? VRM, ये जो है छोटा सा, यहाँ से मैंने देखो लेके लिखा मैंने यहाँ पर VRX minus VM. तो अगर मैं ये umbrella के net जो resultant है, उसी direction पे मुझे umbrella को दिखाना पड़ेगा, correct? Resultant जो है उसी direction पे मुझे umbrella को दिखाना पड़ेगा. तो मुझे कितना angle बना के दिखाना पड़ेगा with vertical? That means I'm interested to find beta. तो beta कितना हो जाएगा? तो tan beta is equal to how much? Y by मतलब P by B, ठीक है? So that is VRX, correct? That is VRX minus VR VM, VRX, ये वाला VRX minus VM whole divided by VRY. That is going to be the tan beta, correct? तो ये हमारा tan beta है, ठीक है? अगर मैं case 3 पे चले जाऊं students, now you can understand better. अगर केस थ्री पे मैं जाऊं, देखो रेन ऐसे ही फॉल कर रहा था, रेन वाज फॉलिंग, मतलब लेट रेन इज फॉलिंग लाइक दिस, ठीक है? मतलब उसने केस थ्री में ये मैं जानना चाहता हूं कि इफ मैन स्पीड्स ऑफ, राइट? इफ मैन स्पीड्स ऑफ मतलब अपना स्पीड को उसने बढ़ा दिया एट ए पर्टिकुलर वेलोसिटी, ठीक है? एट ए पर्टिकुलर वेलोसिटी मतलब अगर उसने वेलोसिटी को बढ़ा दिया, मतलब चांसेस क्या बनने वाला है? जो वीआर पहले इसी डायरेक्शन पे था, वीआर वाज लाइक दिस, वीएम वाज लाइक दिस, अभी उसने क्या कर दिया? इसका जो वर्टिकल कंपोनेंट एक था और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एक था, यस और नो? दिस वाज वीआरएक्स एंड दिस वाज वीआरवाई. उसने इतना इंक्रीज किया सो दैट नेगेटिव वीएम जो है ना, वो आके एग्जैक्टली इस लाइन पे गिरेगा. गेटिंग माई पॉइंट और नॉट? वो अपनी स्पीड को, यहाँ पर स्पीड था पहले, अभी स्पीड को उसने इतना बढ़ा दिया कि VM2 मतलब उसका जो नेगेटिव है आके कहां पर पहुंच जाएगा? एग्जैक्टली वर्टिकल लाइन को टच करेगा. मतलब जो पहले ये VR हो रहा था और ये VM हो रहा था, तो कुछ अलग सा यहां पर ये वाला लाइन हो रहा था VRM, बट अभी कौन सा लाइन हो जाएगा VRM? ये वर्टिकल लाइन हो जाएगा ना VRM. इज दैट क्लियर टू ऑल? यस. समझ पे आ रहा है कि नहीं? गेटिंग ऑन नॉट स्टूडेंट्स? तो उसको स्पीड को थोड़ा उसने बढ़ा दिया, तो एग्जैक्टली यहां पर आके पहुंच गया, ठीक है? ये वाला केस हम बना सकते हैं. दैट मींस वीआरएम जो है, दैट इज वीआरएम जो यहां पर है, दैट इज इक्वल टू नथिंग बट वीआर माइनस वीएम.
यहां पर एग्जैक्टली वही है कि नहीं, वर्टिकल लाइन, ये सब लो। पर अगर मैंने यहां पर एंगल निकाल लूं तो एंगल विल बी हाउ मच, Vm बाय Vrm, इज दैट क्लियर और नॉट? अगर उसके बाद उसने फिर स्पीड को बढ़ा दिया, स्टूडेंट्स समझ पा रहा है ना, इससे पहले वो कम स्पीड पे जा रहा था, इसलिए रिजल्टेंट जो है ना वो आपको यहां पर मैंने बना के दिखाया अभी, इससे पहले कम स्पीड पे जा रहा था इसलिए यहां पर आ रहा था रिजल्टेंट, ये सब ना, बट उसने स्पीड को इंक्रीज इतना किया ताकि रिजल्टेंट आके यहां पर पहुंच गया, समझ पे आया केस थ्री? अगर उसने और स्पीड को बढ़ाएगा तो रिजल्टेंट इस तरफ आ जाएगा ना, ये सब नो? यस सर। तो केस फोर में क्या होता है, राइट, इन केस फोर, राइट, इफ द मैन इंक्रीजेस द स्पीड, राइट, इफ द मैन इंक्रीजेस इट्स स्पीड फर्दर, he will see the rain falling, is ye wala yahan par kaise lagega usko, rain is falling vertically, yes or no? But yahan par case kuch alag hoga, if the man increases the speed further he will see the rain falling, he will see the rain falling with a velocity kaisa lagega usko, dekho aur ek bar bana deta hu main vertical component, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, राइट, एंड दिस इज वी आर, करेक्ट, वेलोसिटी ऑफ रेन है ना, एंड दिस वाज वेलोसिटी ऑफ मैन, उसने और थोड़ा बढ़ा दिया स्पीड को, है ना? तो इसको जब मैं नेगेटिव में लेके जाऊंगा तो यहाँ पर आके पहुंच जाएगा ना Vm3, Vm माइनस, ये सर नो? तो ये मेरा था वर्टिकल कॉम्पोनेंट, क्या वी आर वाई, यहां से यहां तक डिस्टेंस क्या है मेरा वी आर एक्स, बट ये वाला क्या है, अभी अभी नेट रिजल्टेंट इस तरफ हो जाएगा ना, दिस विल बी माई वी आर एम ना, ये सर नो? पहले क्वेश्चन पे इसको दिया था थीटा, अभी बीटा ये हो जाएगा, करेक्ट, एंड ये स्टूडेंट देखो ये टोटल जो है ना यहां से यहां तक जो है दैट इज वीएम है, माइनस वीएम, यस और नो? एंड दिस इज वीआरवाई, गेटिंग माय पॉइंट ना? तो ये जो छोटा सा डिस्टेंस है यहां से यहां तक का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, यहां से यहां तक का डिस्टेंस दैट विल बी हाउ मच, वीएम बड़ा है ना यहां पर, सो दैट इज वीएम माइनस वीआरएक्स, यस और नो? तो इस केस पे अगर मैं बीटा बनाऊंगा, इफ आई मेक टैन बीटा इन दिस केस, देन टैन बीटा कितना हो जाएगा, दैट इज वी एम माइनस वी आर एक्स डिवाइडेड बाय वी आर वाई, है ना? दिस इज तो वी आर वाई था रहा, बट अभी वी आर एक्स जो है ना, दिस इज वी आर एक्स, सॉरी, दिस इज वी आर एक्स छोटा पड़ गया किससे, पूरा वी एम से, गेटिंग माई पॉइंट ना? यस सर, इस पॉइंट से मैं ले रहा हूँ, बट ये यहाँ से यहाँ तक वी आर एक्स है, तो टोटल टोटल वी एम है, यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा वी एम माइनस वी आर एक्स, तो tan बीटा का वैल्यू चेंज हो जाएगा, गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? स्टूडेंट समझ पे आ रहा है ना? yes, थोड़ा इसको आराम से देखो, नोट्स बनाओ, क्वेश्चन दिया हुआ है, रेन इज फॉलिंग वर्टिकली विद ए स्पीड ऑफ 1 मीटर पर सेकंड, है ना, वेलोसिटी ऑफ रेन, विंड स्टार्ट्स ब्लोइंग आफ्टर सम टाइम विद ए स्पीड ऑफ 1.732 मीटर पर सेकंड, है ना, करेक्ट, इन ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन, है ना, तो मतलब ऐसा है सिचुएशन, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, है ना, वेलोसिटी ऑफ विंड इज इन दिस डायरेक्शन, अगर यहां से देखेंगे तो वेलोसिटी ऑफ विंड विल बी इन दिस डायरेक्शन, ईस्ट टू वेस्ट वेलोसिटी ऑफ विंड, करेक्ट, इन विच डायरेक्शन ए बॉय वेटिंग एट द बस स्टॉप, मतलब बॉय का वेलोसिटी नहीं है, वो वेट कर रहा है बस स्टॉप पे, होल्ड हिज अम्ब्रेला नॉट टू गेट ड्रेंच्ड, ठीक है, किस डायरेक्शन पे रखे अपने अम्ब्रेला को, देखो, तो स्टूडेंट अगर मैं इसको वेक्टोरियली रिप्रेजेंट करूं इस डायरेक्शन पे, तो वेलोसिटी ऑफ विंड विल बी इन दिस डायरेक्शन, करेक्ट, वेलोसिटी ऑफ विंड, रेन इज फॉलिंग वर्टिकली, दिया हुआ है यहां पर फॉलिंग वर्टिकल इस तरफ, दैट इज वीआर, तो रिजल्टेंट वेलोसिटी किस तरफ होगा, इट विल बी लाइक दिस ना, दिस इज द रिजल्टेंट वेलोसिटी, यस और नो? रिजल्टेंट वेलोसिटी विल बी इन दिस डायरेक्शन, करेक्ट, और ये वेलोसिटी ऑफ विंड कितना है, देखो वेलोसिटी ऑफ विंड इज गिवन 1.732, यस और नो? 1.732 मीटर पर सेकंड, एंड वेलोसिटी ऑफ रेन इज गिवन हाउ मच, 1 मीटर पर सेकंड, तो वी हैव टू फाइंड द कितने एंगल बना के वो इन व्हिच डायरेक्शन, मतलब हम थीटा निकालेंगे, अगर मैं इसका थीटा अगर वर्टिकल के साथ ले लूं तो दिस इज थीटा, यस और नो? एंड इफ आर इज द रिजल्टेंट वेलोसिटी, लेट मान के चलो वेलोसिटी वी रिजल्टेंट इज दिस मच, वी रिजल्टेंट, तो वी रिजल्टेंट विल बी हाउ मच, v wind का स्क्वायर प्लस v rain का स्क्वायर का रूट ओवर, यस और नो? सो दैट इज इक्वल हाउ मच, 1.732 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर, ठीक है,
तो अगर हम उसको अप्रोक्सीमेटली देखेंगे सो दैट विल बी हाउ मच 2 meter per second राइट यस सर नो रोटरी का वैल्यू कितना है स्टूडेंट्स 1.732 यस सर नो तो अगर हम थीटा निकालेंगे सो tan थीटा विल बी हाउ मच p बाय b दैट इज 1.732 डिवाइडेड बाय 1 मतलब वो जो वेलोसिटी ऑफ विंड बाय वेलोसिटी ऑफ रेन करेक्ट सो दैट इज इक्वल टू हाउ मच रूट 3 बाय 1 tan का कौन सा रूट 3 है 60 डिग्री तो उसको अम्ब्रेला कैसे रखना पड़ेगा देयरफॉर द बॉय शुड होल्ड हिज अम्ब्रेला इन द वर्टिकल प्लेन एट एन एंगल ऑफ अबाउट 60 डिग्री विद द वर्टिकल ठीक है और किस तरफ वर्टिकल टुवर्ड्स द ईस्ट देखो और एक एग्जांपल पे दिया हुआ रेन इज फॉलिंग वर्टिकली विद ए स्पीड ऑफ 20 meter per second है ना रेन जो है वो वर्टिकली इस तरफ फॉल कर रहा है वेलोसिटी ऑफ रेन दैट इज 20 meter per second ठीक है ए पर्सन इज रनिंग इन द रेन विद ए वेलोसिटी ऑफ 5 meter per second पर्सन जो है वो रेन पे कितने में जा रहा है 5 meter per second पे है ना and wind is also blowing with a speed of 15 meter per second both from the west this is east west is taraf se log and in person bhi is taraf ja raha hai wind bhi is taraf blow kar raha hai hai na likh sakte hain question pe right write the question rain is falling vertically with a speed of rain is falling vertically with a speed of 20 meter per second correct a person is running in the rain right a person is running in the rain with a velocity of right with a velocity of 5 meter per second right and a wind also blowing and wind also blowing with a speed of 15 meter per second correct both from west aisa diya hua hai both from west usne pucha hai The angle with the vertical, the person should hold his umbrella so that he may not get drenched. Okay, right? The angle with vertical, the person should hold the umbrella. The angle with vertical, the person should hold the umbrella. The person should hold the umbrella. Correct. मतलब वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू मैथ स्टूडेंट रिजल्टेंट निकालना है यस और नो चलो उसको वेक्टोरियली मैं रिप्रेजेंट करता हूं ठीक है अगर सॉल्यूशन पे जाऊं नीचे की तरफ वेलोसिटी ऑफ रेन है ना इस तरफ लेते हैं हम वेलोसिटी ऑफ मैन भी है विंड भी उसी डायरेक्शन पे ही दे रहा है मतलब विंड जो है वो मैन की स्पीड को बढ़ा देगा ऐसा तो कुछ नहीं है बट विंड मतलब इसका डायरेक्शन को थोड़ा चेंज करवा देगा कि नहीं किसका रेन की डायरेक्शन यस और नो इस पे स्टूडेंट्स मोस्ट प्रोबेबली क्या करते हैं जस्ट ए मिनट तो सबसे बात है कि अगर मैं वेलोसिटी ऑफ रेन की बात करूं तो दैट इज हाउ मच 20 माइनस जे क्या ले सकता हूं ना नीचे की तरफ ये सर नो वेलोसिटी ऑफ मैन किस तरफ है टुवर्ड्स ईस्ट तो दैट इज 5 आई क्या ले सकता हूं ना वेलोसिटी ऑफ विंड किस तरफ है स्टूडेंट्स 15 आई क्या ये सर नो Most probably क्या करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स ये PM plus V wind को add कर देते हैं 15 plus 5 20 I cap करते हैं vectorially denote कर देते हैं but ऐसा नहीं है scene यहाँ पर क्या करना होगा यहाँ पर पहले आपको resultant velocity of rain and wind निकालना होगा resultant velocity of rain and wind resultant velocity of rain and wind is vrw is equal to minus kya kar denge 20 cap plus 15 i cap aap dekh sakte ho kyunki mujhe ek hi respect mein if vr is in this direction correct and vw is in this direction to resultant is taraf ho jayega na
तो अभी रेन का वेलोसिटी थोड़ा इस तरफ हो जाएगा, ये सब नो. सो दैट विल बी हाउ मच, माइनस 20 के क्या प्लस 15 आई क्या, इज दैट क्लियर और नॉट? ये वेलोसिटी ऑफ रेन विथ रिस्पेक्ट टू विंड निकालने के बाद हम क्या करेंगे, वेलोसिटी ऑफ रेन रिलेटिव टू द मैन निकालेंगे, राइट? वेलोसिटी ऑफ रेन रिलेटिव टू मैन माइनस 20 क्या होगा? हाँ, नीचे की तरफ है ना 20 के क्या, उस वेक्टर को मैंने रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है? J cap, sorry, इसको हम J cap ले लेंगे, just a minute, take it as J cap, minus 20 J cap, ना? This is minus 20 J cap and 15 I cap, okay? Yes or no? Yes. 20 J cap plus 15. अभी हम क्या करेंगे? Relative velocity of rain with respect to man, मतलब अभी हम क्या निकालेंगे? Vr minus Vm, velocity of rain with respect to wind minus Vm. जो हमने निकाले थे माइनस 20 जे कैप प्लस 15 आई कैप माइनस 5 आई कैप. अगर आप 15 और 5 को ऐड कर देते तो वो माइनस हो जाता, बट इस तरह नहीं करना है. तो क्या हो जाएगा? माइनस 20 जे कैप प्लस 10 आई कैप. ये मेरा नेट वेक्टर है. अभी आप इसको ड्रॉ करके निकाल सकते हो, मतलब ये जो है रेंज जो है माइनस 20 जे कैप, ये जो है प्लस 10 आई कैप, करेक्ट? तो रिजल्टेंट क्या होगा? इस तरफ ना, तो उसको अम्ब्रेला किस तरफ दिखाना पड़ेगा? इन दिस डायरेक्शन, उसको अम्ब्रेला जो है इस तरफ दिखाना पड़ेगा. ये सर नो, जस्ट शो द अम्ब्रेला इन दिस डायरेक्शन. अगर मैं यहाँ पर टैन अल्फा निकालू तो टैन अल्फा इज इक्वल हाउ मच? 10/20, दैट इज 1/2, करेक्ट? सो अल्फा इज इक्वल हाउ मच? टैन इनवर्स ऑफ 1/2. थोड़ा वेक्टर को अच्छी तरह से दिखना, वेक्टर की अच्छा एप्लीकेशन होगा यहाँ पर, ठीक है? मेनी मोर क्वेश्चंस कैन बी सॉल्वड ऑन दिस, वी विल सी लेटर ऑन.